अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर सिद्रा। जो मौसमी नज़ला ज़ुकाम बुखार है वो यूजुअली आपको वायरल इन्फेक्शन की वजह से होता है, ठंड की वजह से होता है। तो उसमें आप ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल गैर ज़रूरी ना करें, डॉक्टर के मशवरे के बगैर ना करें। सादा मौसमी नज़ला ज़ुकाम बुखार में आप पैनाडोल की टैबलेट ले सकते हैं हस्बे ज़रूरत, नज़ले के लिए दवाई एंटीहिस्टामीन ले सकते हैं, स्टीम ले सकते हैं, गार्गल्स कर सकते हैं, शहद का इस्तेमाल कर सकते हैं, कावे का, अदरक वाली चाय का इस्तेमाल कर सकते हैं। ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक का इस्तेमाल सिर्फ डॉक्टर के मशवरे से करें और तब करें अगर खांसी आ रही है, खांसी के साथ सीने में दर्द है, सांस में दिक्कत दुश्वारी हो रही है, खांसी के साथ रेशा बलगम आ रहा है, पीला या हरे रंग की बलगम आ रही है या तेज़ बुखार हो रहा है, तो अपने डॉक्टर को चेक करवाएं और बिला वजह एंटीबायोटिक का इस्तेमाल मौसमी खांसी में ना करें। यह आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है।